दोस्तों, क्या आपके भी मोबाइल में साउंड नहीं आ रहा है? आपको कुछ ऐसा ट्रिक्स बताने वाला हूं जिससे आप अपना साउंड प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हो, चाहे आपका किसी भी ब्रांड का मोबाइल हो। आजकल दोस्तों ये प्रॉब्लम बहुत लोग फेस कर रहे हैं। उनके मोबाइल में साउंड नहीं आता है या आता है तो ना कि बराबर ही आता है। इस प्रॉब्लम को दोस्तों ठीक किया जा सकता है। इसी वीडियो के अंदर बहुत ट्रिक्स बताने वाला हूं, तो वीडियो को लाइक करके कंटिन्यू एंड तक देखते रहना। दोस्तों, अपने मोबाइल में साउंड प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए सबसे पहले अपने मोबाइल में सेटिंग को ओपन कर लेना एंड सेटिंग ओपन होने के बाद यहाँ थोड़े सा नीचे स्क्रॉल करना। आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा साउंड एंड वाइब्रेशन। साउंड एंड वाइब्रेशन के ऊपर क्लिक कर देना। साउंड एंड वाइब्रेशन के ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ नीचे देखना आपका जो मोबाइल में रिंगटोन, नोटिफिकेशन, अलार्म, ये सब साउंड्स को बढ़ाना या कमाने का ऑप्शन दिया है। यहाँ से इसको पूरा हाई पे सिलेक्ट कर लेना और फिर यहाँ पे सभी साउंड्स को बढ़ाने के बाद यहाँ आपको और एक ऑप्शन मिल जाएगा साउंड मोड। ये देखना, अगर ये आपके मोबाइल में साइलेंट मोड पे सिलेक्ट होगा तो यहाँ से इसको रिंगिंग मोड पे सिलेक्ट कर लेना। और फिर ये दो सेटिंग्स करने के बाद आपको और एक मेन सेटिंग करना है जो कि है डू नॉट डिस्टर्ब का। डू नॉट डिस्टर्ब के ऊपर क्लिक करना और यहाँ से देखना, अगर आपके मोबाइल में डू नॉट डिस्टर्ब ऑन है तो यहाँ से इसको ऑफ कर लेना, क्योंकि अगर आपके मोबाइल में डू नॉट डिस्टर्ब ऑन होगा तो आपके मोबाइल में कोई भी नोटिफिकेशन, कॉल या फिर अलार्म की साउंड भी नहीं आएगा। तो इसको ज़रूर से अपने मोबाइल में ऑफ कर लेना। ये सब सेटिंग्स करने के बाद आपका मोबाइल में पूरी तरह से जो साउंड प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगा। तो दोस्तों, आपको अगर ये वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और हमारा चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर लेना।